अगर आप भी ओवर कम्युनिकेशन करते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं, तो ये आपको अनश्योर और वीक कम्युनिकेटर दिखाता है। ओवर एक्सप्लेनिंग का मतलब है कि अननेसेसरी डिटेल्स में घुस जाना, जो आपके मेन पॉइंट को और डाइल्यूट कर देती है। अपना पॉइंट क्लियर और कंसाइज रखिए। ऑडियंस ना पॉइंट को समझने में ज्यादा इंटरेस्टेड है, तो आप जब टू द पॉइंट एकदम क्लियर क्लियर बात बताएंगे तो वो और ज्यादा अप्रिशिएट करेंगे और ट्रस्ट करेंगे आपको। प्रिसाइज कम्युनिकेशन ना केवल आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है, बल्कि आपके कैरेक्टर को भी स्ट्रांगली दूसरों के सामने प्रस्तुत करता है। ओवर एक्सप्लेनिंग और कम्युनिकेशन को इम्प्रूवमेंट करने के टिप्स के लिए सब्सक्राइब नाउ एंड आई विल कीप शेयरिंग इनसाइटफुल वीडियोस इन द फ्यूचर।